हेलो फ्रेंड्स, आज का जो टिप है ये छोटे बच्चों के लिए है। आपको क्या करना है, छोटे बच्चे हैं जैसे जिनको खांसी है हो रही है या कफ हो रहा है, बहुत ज़्यादा सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है, तो उनके लिए मैं आज आप लोगों को एक रामबाण इलाज बताने वाली हूँ। आपको क्या करना है, थोड़ा सा सरसों का तेल लेना है, 1 चम्मच जितना, उसे अच्छे से गर्म करना है। गर्म करके उसे बिल्कुल गुनगुना सा कर देना है और उसके अंदर 1 से 2 चुटकी आपको नमक मिलाना है और उसे बच्चे की छाती पे मलना है। धीरे धीरे 5 से 7 मिनट तक आप इसे मलिए और देखना थोड़ी देर बाद बच्चे का कफ निकलने लगेगा। इस वॉमिटिंग भी हो सकती है थोड़ी सी बच्चे को, क्योंकि कफ निकलेगा तो वॉमिट हो सकती है। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।